करेंगे, पुश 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 पुश। मैं माशाल्लाह पहले मेरे काफ़ी जो लोअर बैक में काफ़ी स्ट्रेस था, तो अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी मैं अब काफ़ी कंफर्टेबल महसूस कर रहा हूँ। तो आपका भी शुक्रिया मैं अदा कर रहा हूँ। अस्सलाम वालेकुम जी, दिस इज़ सुलेमान फ़िरोज़, आई एम एन एक्सरसाइज फिजियोलॉजिस्ट एंड कायरोप्रैक्टर। आज की इस वीडियो में हम जिस पेशेंट से आपको मिलवाने वाले हैं, इनका नाम है तैयब रज़ा अवान। ये प्रोफेशनली एक रेसलर हैं और ये पाकिस्तान के ऐसे रेसलर हैं जो कि 20 से 25 मुल्कों में पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर चुके हैं नेशनली और इंटरनेशनली, और साथ ही ये ऑस्ट्रेलिया के कॉमनवेल्थ के मेडलिस्ट भी हैं। हमारे पास तैयब का परसों रब्ता हुआ तो ये इन्होंने बताया कि मुझे जी कमर में पेन स्टार्ट हो गई है। कल आनी है इसमें इनकी फ़ाइट भी है और इनके कमर में पेन है। हमने जब इनकी हिस्ट्री ली और इन्हें चेक किया, ज़रा मस्कुलर टेस्ट वगैरह किए, तो हमें पता चला ये कमर दर्द, डिस्क बल्ज, डिस्क हर्निएशन इस वजह से तो नहीं है, लेकिन ये जनरलाइज्ड मैकेनिकल पेन है जो कि मसल्स के स्पैज़म की वजह से हो गई है। क्योंकि ये रेसलर्स हैं, अपने जिस्म को बहुत ज़्यादा आम आदमी से बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं, जिसकी वजह से इनकी बॉडी पे वेयरिंग एंड टेयरिंग आम आदमी से बहुत ज़्यादा होती है। अभी हम तैयब को असेस हम कर चुके हैं, इनका ज़रा कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट का सेशन करते हैं, उनके बाद फिर इनकी तबीयत देखते हैं कि इनकी तबीयत कैसी एडजस्टमेंट के बाद। वीडियो एंड तक लाजमी देखिएगा, और अगर आपको ये वीडियो इंटरेस्टिंग लगे तो इसको लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। अमूमन देखा जाता है जब भी हमें बैक में पेन होती है तो नॉर्मली हम परेशान हो जाते हैं कि पता नहीं डिस्क का मसला है, ये पता नहीं मोड़ों का मसला है, पट्ठों का मसला है। तो कई दफ़ा हर दफ़ा हमारा ये डिस्क का इशू नहीं भी होता ये है कि जिस तरह हर मशीन को सर्विस, मेंटेनेंस, अलाइनमेंट, ट्यूनिंग की ज़रूरत होती है, अल्लाह पाक ने हमारे जिस्म को भी एक मशीन जैसा एक स्ट्रक्चर बनाया हुआ है। बायोमैकेनिकली हमारा स्ट्रक्चर है, इसको भी सर्विस, मेंटेनेंस, अलाइनमेंट, ट्यूनिंग की अशद ज़रूरत होती है। और जैसे जैसे हम लोग सेडेंटरी लाइफस्टाइल में अपने जिस्म को कम इस्तेमाल करते हैं, ये तो वैसे ही जहर है हमारी सेहत के लिए। लेकिन जब हम अपने जिस्म को ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे होते हैं, जैसे कि स्पोर्ट्स पर्सन होते हैं, इनके अंदर फिर मसल्स में वेयरिंग एंड टेयरिंग, स्टिफनेस ये काफ़ी ज़्यादा रहती है। इनके केस में इनके लंबर रीजन में हमारे मसल्स में काफ़ी ज़्यादा स्पैज़म है। ये जहाँ इन्होंने ये प्लास्टर किया हुआ है, ये स्पैज़म है काफ़ी मसल्स में। इन्हें ज़रा हमने चेक कर लिया, असेस कर लिया। अब जस्ट हम इन्हें एडजस्ट कर रहे हैं ताकि कल इनकी फ़ाइट है तो ये पेन इनकी सबसाइड हो और ये अच्छा परफॉर्म कर सकें। लंबा सांस बाहर, लंबा सांस बाहर, फिर से लंबा सांस बाहर। पेन में लीजिएगा। गर्दन ढीली, चेहरा बिल्कुल रिलैक्स्ड। दूसरी तरफ चेहरा बिल्कुल ढीला। सीधा देखेंगे। दोनों घुट हाथ पेट पर रखेंगे, दोनों घुटने आपस में जोड़ेंगे, पाँव सीधे, बिल्कुल रिलैक्स कर देंगे। थोड़ा सा हम डीप ग्लूटियल मसल्स को एक्टिवेट करेंगे ज़रा सा, ताकि हमारी कमर का स्पैज़म में थोड़ी सी बेहतरी हो। हल्का सा प्रेस करेंगे मेरी तरफ, हल्का सा जोर रखेंगे, हल्का सा, हाँ बस। ढीला, फिर हल्का सा जोर रखेंगे,
ढीला, लास्ट पुश करें मुझे, पुश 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 करें, पुश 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 पुश। बिल्कुल जिस्म ढीला, हाथ पेट पर रखेंगे, अल्लाह, पुश करेंगे थोड़ा सा, ढीला, फिर पुश करेंगे, ढीला, फिर पुश करेंगे, पुश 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 पुश। बाजू नीचे पता, बाजू लंबा सांस बाहर पूरा करके, बस ठीक है, लास्ट करके, एक दफ़ा फिर, बस। अब हमने उस तरफ करवट लेनी है, लंबा सांस बाहर, फिर से पूरा सांस बाहर, बस। गर्दन बिल्कुल रिलैक्स छोड़ देंगे, हल्का सा हम गर्दन को एडजस्ट करेंगे, ठीक है, बिल्कुल रिलैक्स्ड। बैठेंगे जनाब आराम से, बाजू पूरा ऊपर लेके जाएं, पूरा एल्बो स्ट्रेट, ढीला, बाजू सीधा, ढीला, जी जनाब, जवान हुए हैं कि नहीं हुए? जी अल्हम्दुलिल्लाह मैं पहले से काफ़ी अच्छा महसूस कर रहा हूँ। कल ट्रेनिंग के दौरान लोअर बैक में पेन हुई थी, तो मैं शुक्रगुज़ार हूँ डॉक्टर सलमान फ़िरोज़ का कि इन्होंने मुझे काफ़ी मेरी एडजस्टमेंट की, तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं काफ़ी अच्छा महसूस कर रहा हूँ। कल मेरी फ़ाइट भी थी, तो इंशाल्लाह ताला कल फ़ाइट भी अच्छी होगी, और मैं आपके तवज्जुह से आपके देखने वालों को भी कहूँगा कि महीने में मैं तो कम महीने में एक दफ़ा आता हूँ, लेकिन हफ्ते में एक आधी दफ़ा जो है वो लाजमी आना चाहिए, ताकि जो है आपकी बॉडी की जो एडजस्टमेंट है वो अच्छे से हो सकें। स्पोर्ट्समैन की फ़ीलिंग को एक स्पोर्ट्समैन ही समझ सकता है, तो डॉक्टर सलमान फ़िरोज़ चूँकि खुद एक रेसलर रह चुके हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह एक हमारी रेसलिंग फैमिली से हटकर जितनी भी हमारी स्पोर्ट्स फैमिली है उनके लिए बहुत डॉक्टर सलमान फ़िरोज़ की खिदमात हैं, और हम इनका शुक्रगुज़ार करते हैं। सब कमर को ज़रा मूव करके चेक करें कि दर्द किसी जगह बड़ी तो नहीं, अकड़ाव कैसा जा रहा है, क्या हालात हैं। खड़े होकर थोड़ा सा देखें, हल्का सा रुकू में जाके देखें। ऐसा तो नहीं लग रहा है इसकी वजह से फ़ाइट में किसी किस्म की दिक्कत आ सकती है? मैं माशाल्लाह पहले मेरे काफ़ी जो लोअर बैक में काफ़ी स्ट्रेस था, तो अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी मैं अब काफ़ी कंफर्टेबल महसूस कर रहा हूँ, तो आपका भी शुक्रिया मैं अदा करता हूँ। चलें जी, माशाल्लाह जी, आपको बेस्ट विशेज़ हैं हमारी कल की फ़ाइट के लिए। अल्लाह पाक आपको कामयाबी अता फरमाए। बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया।